फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं बेनाड्रिल के बारे में, बेनाड्रिल सिरप के बारे में। इसका क्या साइड इफेक्ट है, इसे किसे यूज़ करना चाहिए, किसे यूज़ नहीं करना चाहिए। बेनाड्रिल कफ सिरप ये 50 ml का है, 66 रुपीज़ का। ये खांसी के लिए, सर्दी के लिए और गले में खराश के लिए बहुत ही बेहतरीन दवा है। आइए अब जानते हैं इसका डोज कैसे लेना है। अगर आप 18+ हैं तो सुबह दोपहर शाम 3 टाइम 10-10 ml ले सकते हैं। छोटा बच्चा हो इसे इस्तेमाल करे तो उसे 5-5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। ये किसी भी मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा।